हेलो, नमस्कार। वेलकम टू पूनम गुप्ता's किचन। कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने विंटर स्पेशल फॉर कफ एंड कोल्ड के लिए इजी और होम रेमेडी की रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम बनाएंगे बेसन का सीरा। बेसन का सीरा जो बच्चों और बूढ़ों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब बटन के साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सब्सक्राइब वाले रेड बटन के साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। बेसन का सीरा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया। पैन में सबसे पहले हम यहाँ पर 2 चम्मच देसी घी डालेंगे। हमने इक्वल क्वांटिटी जितना हमने घी डालेंगे उतना ही हम बेसन डालेंगे और इसको हल्का सा मेल्ट होने देंगे। घी हमारा मेल्ट हो जाएगा। इस समय मैंने यहाँ पर 2 चम्मच बेसन लिया है। गैस हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे कर देनी है और इसको हल्का लाइट ब्राउन होने तक भूनेंगे। जैसे जैसे हमारा बेसन भूनता जाएगा इसमें हल्की हल्की खुशबू आना शुरू हो जाएगी। अब बेसन हमारा हल्का हल्का ब्राउन होना शुरू हो गया। इस समय मैंने अपने यहाँ पर चॉप ड्राई फ्रूट्स कुछ आलमंड्स लिए हैं वो इसमें डाल दूंगी ताकि ये भी बेसन के अच्छे से भुन जाए और इसमें आलमंड्स में हल्का सा क्रंचीनेस आ जाएगी। बेसन हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है। उसमें हल्की सी खुशबू भी आना चाहिए। सारे में खुशबू फैल चुकी है। अब इस समय मैंने ये ना 1.5 कप दूध लिया है वो भी इसी में डालते जाऊंगी धीरे धीरे और कंटिन्यू स्टर करते जाएंगे। अब दूध में हल्का कप बॉयल आना शुरू हो गया। इस समय मैंने यहाँ पर 2 चम्मच चीनी डाली है। चीनी आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज्यादा कर सकते हैं और इसको कंटिन्यू स्टर करते जाएंगे। अब दूध में तेज बॉयल आना शुरू हो गया। इस समय हम गैस को बिल्कुल धीमी कर दें। इसको 4-5 बॉयल आने तक अच्छी तरह से पकड़े ताकि हमारी जो बेसन और दूध की कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक हो जाए। अब इसमें 3 से 4 बॉयल आ चुके हैं। आप इसकी कंसिस्टेंसी दे सकते हैं कितनी थिक हो चुकी है आगे से। अब इसको साइड से स्किप कर लेंगे थोड़ा थोड़ा। अब हमारा बेसन का सीरा बन के तैयार। इसको हम गरम गरम ही सर्व कर देंगे। अगर आप इसको सर्दी जुकाम और बार बार छींके आने की अगर किसी को आती हो तो इसको लगातार रात को सोते समय 4 या 5 दिन लगातार प्रयोग में लाएंगे तो आपकी सर्दी जुकाम और छींके आना बिल्कुल बंद हो जाएगी। तो हम इसको सर्व कर लेते हैं। अब हमारा गरम गरम बेसन का सीरा बनके तैयार है। इसके ऊपर मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल दूंगी। मेरे पास कुछ चॉप्ड आलमंड्स है, कुछ पिस्ता है। इससे मैं इसको डेकोरेट कर दूंगी। अब हमारा गरम गरम बेसन का सीरा बन के तैयार है। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें। फिर से मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।